नन्ही बिल्ली के पापा और मम्मी में आपस में लड़ाई हो जाती है। नन्ही बिल्ली की मम्मी उसे छोड़कर चली जाती है और नन्ही बिल्ली के पापा उसे जंगल में छोड़ आता है। बेचारी नन्ही बिल्ली जंगल में अकेला महसूस पाकर रोने लगती है। फिर नन्ही बिल्ली को एक पेड़ उठा लेता है और फिर उन दोनों में गहरी दोस्ती हो जाती है। पेड़ नन्ही बिल्ली का बहुत ख्याल रखता है और उसके साथ खेलता है। नन्ही बिल्ली जंगल में पेड़ के साथ हंसी खुशी रहने लगती है। लेकिन तभी वहाँ पर पेड़ को पकड़ने कुछ गुंडे आ जाते हैं और पेड़ के ऊपर गोलियां चला देते हैं। फिर पेड़ को गुस्सा आ जाता है, जिससे देखकर गुंडे वहाँ से भाग जाते हैं। घायल पेड़ नन्ही बिल्ली को उठा लेता है और उसे देखकर रोने लगता है। फिर बिल्ली भी पेड़ की हालत देखकर बहुत दुखी हो जाती है।